अनुलोम विलोम। इसमें भी एक नाक से सांस लेना है, दूसरे को बंद रखना है। जिस तरह से आपने सांस ली है उसको बंद करके अंगूठे से, और फिर दूसरे से छोड़ना है धीरे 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 धीरे। यह भी दिमाग के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है अनुलोम विलोम। जिनको डायबिटीज़ है वो आधा आधा घंटे कर लें, बैठ जाएं, आधा आधा घंटे कर लें। डायबिटीज़ वाले, डायबिटीज़ छू मंतर, सांस की बीमारियां हैं, कर लें। हर बीमारी के लिए अनुलोम विलोम बहुत कारगर। और एक बीमारी की मैं चर्चा करूं जिसमें मैं भुक्तभोगी रहा। एक बार मैं ट्रेन से यात्रा कर रहा था, मेरे एक मित्र भी थे ट्रेन में। बातचीत करते करते वो तो सो गए बर्थ में, मैं उनसे बाद में सो ही नहीं पाया। क्यों? इतनी जोर से खर्राटे और ट्यूनिंग के साथ में इस तरह से ट्यूनिंग के साथ में। अब मैं कैसे सो पाता? और मैं नहीं, उस कंपार्टमेंट में जितने लोग थे ट्रेन में, उस कंपार्टमेंट के लोग कोई नहीं सो पा रहे। जो सो गए सो सो गए, जो रह गए तो रात भर। ये इसकी कोई दवाई नहीं है। खर्राटे की कोई दवाई बेच रहा है तो फर्जी है, उसको 0 मार्क्स। ये खर्राटे की शर्तिया दवाई। आपके घर में लोग खर्राटे लेते हो, उनको आप ये रिकमेंड कर दो अनुलोम विलोम, फिर करके देख लो एक बार। अनुलोम विलोम।